हाल है दोस्तों। इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि लास्ट में एक गिव अवे भी हमने रखा है और उस गिव अवे को पार्टिसिपेट करने के लिए वीडियो में कहीं पे भी डिटेल्स बता सकता हूं, तो एंड तक जरूर देखना। अब हम लोग बात करते हैं इस वीडियो के टॉपिक के बारे में। टॉपिक है हमारा कंप्लीट स्टीमर्स पीसी अंडर 55,000 रुपीज। वैसे तो इस पीसी का जो प्राइस है, जो कि हमारे गौरव शर्मा भाई को हमने दिया है, वो 43,000 रुपीज ओनली। 43,000 में इसमें क्या इंक्लूड होगा वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। ये हमारा सीपीयू जाएगा उनको, ये माउस, कीबोर्ड और ये वेबकैम, बस ये तीन चीजें जा रही हैं। ये हमारे मॉनिटर्स इंक्लूडेड नहीं है। बट अभी आपने सुना मैंने आपको अंडर 55,000 कहा। अब अंडर 55,000 मैंने इसलिए कहा है, अगर आप लोग दो मॉनिटर हमसे लेते हो तो हम आपको सेकेंड हैंड मॉनिटर्स की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि आपको फर्स्ट हैंड मॉनिटर्स लेने का या फिर नए मॉनिटर लेने का कोई फायदा होता नहीं है। सेम आपको जैसे सेकेंड हैंड मॉनिटर पे 1 ईयर की गारंटी हम दे रहे हैं, नए पे भी तो उतनी मिलती है। तो फायदा यही है, जहाँ पे पैसे बच रहे हैं वहाँ आप लोग पैसे बचाओ। नया बोलोगे आपको नया दे दिया जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हम लोग यहाँ पे सेकेंड हैंड की बात कर रहे हैं, तो दो सेकेंड हैंड मॉनिटर ऐसे 90 इंचीज के आप लोग अगर हम दें तो वो 55,000 रुपीज तक का पड़ जाता है। बाकी जो बेस्ट पॉसिबल डिस्काउंट होगा वो हम आपके लिए करेंगे। तो ये हम लोगों का पूरा सेटअप है, इसके बारे में अभी बात करते हैं। इससे पहले मैं आप लोगों को अपने फर्म के बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम अथर्व है, फर्म का नाम है पीसी डेवलपर्स। आप लोग कैसे वहाँ पे ऑर्डर कर सकते हैं ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में 2 नंबर दिए गए हैं, आप लोग किसी पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जिस पे आपका दिल करे। आप लोगों की पूरी गाइडेंस की जाएगी वहाँ पे। आप लोगों को जो भी रिक्वायरमेंट है आप वहाँ पे बताना, या फिर आपका जितना बजट है आप बताना, हम आपको बता देंगे कौन सा सेटअप आपके लिए बेस्ट होगा। आप लोग वहाँ पे उसको ऑर्डर कर सकते हो। अब पेमेंट की बात करते हैं, तो पेमेंट आपका 100% एडवांस रहने वाला है। यहाँ पे सीओडी का ऑप्शन अभी नहीं है, क्योंकि सीओडी में थोड़ा सा हम लोगों को प्रॉब्लम हुआ था। प्रॉब्लम क्या हुआ था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि पीसी मंगवा लेते हैं और डिलीवरी बॉय को डरा धमका के भगा देते हैं, तो उसमें हमारा लॉस हो जाता था। इस वजह से हमने सीओडी अभी के लिए क्लोज कर रखी है। इन फ्यूचर देखेंगे अगर हम लोग कुछ सोल्यूशन इसका निकाल पाए तो, बट अभी के लिए तो क्लोज है। आप लोगों को ऐसे ट्रस्ट किया, आपको कोई दिक्कत होनी नहीं वाली है, क्योंकि हम लोग जीएसटी रजिस्टर्ड और आईएसओ सर्टिफाइड दोनों हैं। और यहाँ पे सारे के सारे क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड वगैरह सब एक्सेप्टेड है, प्लस ईएमआई ऑप्शन ऑल्सो अवेलेबल। आप लोगों का अगर बजट अच्छा नहीं है, आप लोगों का कम बजट है लेकिन अच्छा पीसी चाहिए, क्योंकि पीसी रोज रोज नहीं लेता कोई, तो आप लोग ईएमआई बनवा सकते हो। ईएमआई पे अपना पीसी ले लो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अपना पर मंथ आप लोग ईएमआई देते रहना, जो भी अमाउंट बनता है। हाँ, क्रेडिट कार्ड आप लोगों को उसके लिए जरूरी होगा। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो ईएमआई नहीं बन सकता, आप लोग पहले क्रेडिट कार्ड बनवा लेना। अब बात कर लेते हैं इस सेटअप के कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में। सबसे पहले सीपीयू के कॉन्फ़िगरेशंस की बात करते हैं। इसमें आपका लास्ट वीडियो में जैसे मैंने आपको वो टेक्नो भाई के पीसी में बताया था, सेम कॉन्फ़िगरेशंस इसमें है, बस उसमें गेमिंग कैबिनेट था और थोड़ी सी हाई पावर सप्लाई थी। इसमें थोड़ा सा जिन्होंने ये लिया है उनका बजट थोड़ा सा कम था, तो मैंने उनको ये सजेस्ट किया कि आप नॉर्मल कैबिनेट ले लो। सेम काम तो सेम ही करना है, कैबिनेट से क्या है, कैबिनेट साइड में रखना होता है। तो ये उनको मैंने कैबिनेट सजेस्ट किया था। सस्ता सा कैबिनेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैबिनेट से कोई फर्क नहीं पड़ता। कॉन्फ़िगरेशंस पे आते हैं तो i5 3rd जनरेशन का प्रोसेसर लगा हुआ है, 8 GB की डुअल चैनल रैम लगी हुई है। डुअल चैनल मैंने लास्ट वीडियो में बताया, अब मैं बताऊंगा नहीं वरना आप लोगों को लगेगा पकाता रहता है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइमरी स्टोरेज के बारे में। तो 128 GB की SSD लगी हुई है यहाँ पे AMD eSports की। बहुत ही फास्ट SSD है, आप लोगों को गेमिंग में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। कोई भी गेम यहाँ पे अटकेगा नहीं, और इतना चैलेंज दे रहा हूँ कि आप लोगों का साइबर पंक भी ये रन कर सकता है। अब आप लोग ये सोच लो, जब मैं 50,000 के अंदर साइबर पंक रन करवा सकता हूँ, तो 60,000 रुपये के अंदर में क्या क्या रन करवा दूंगा। तो आप लोग कांटेक्ट कर लेना, जितना भी आपका बजट है बहुत अच्छा पीसी आपको दे देंगे। सेकेंडरी स्टोरेज की बात करें तो 500 GB की C8 की यहाँ पे हार्ड डिस्क लगी हुई है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे गेमिंग कीबोर्ड और गेमिंग माउस के लिए। ये हमारा टैग गेमर्स का पूरा कॉम्बो है। अगर आपको ये सेपरेट लेना है, जैसे आपको अगर मैं सेपरेटली प्राइस बताऊं, बहुत लोग बोलते हैं, जैसे मेरे को अभी लास्ट वीडियो के बाद में बहुत लोगों का कॉल आया, कह रहे थे सेपरेट प्राइस भी एक बार बता दो। 43,000 का मैंने उनको टोटल दिया है। ये 43,000 में ये आपका 41,000 का है। इसी में हमने 1,000 रुपीज़ का कीबोर्ड माउस दिया है और 1,000 रुपीज़ का ही हमने आपको वेबकैम दिया है। ये वैसे प्राइस इनके ज़्यादा है, बट उनके लिए हमने थोड़ा सा डिस्काउंट दिया है यहाँ पे, नहीं तो बजट थोड़ा सा ऊपर जाता है। आपके लिए भी डिस्काउंट जरूर करेंगे, सबके लिए डिस्काउंट है। सबसे बड़ी बात, अगर आप यूट्यूबर हो तो आपको एक बेनिफिट है, आपके लिए हम लोग स्पेशल डिस्काउंट 1,000 रुपीज़ ऑफ उसी समय कर देंगे। नो मैटर आपके कितने भी सब्सक्राइबर हो, अगर आप एक यूट्यूबर हो आपके लिए 1,000 रुपीज़ ऑफ मेरी तरफ से है, चाहे मैं अपनी जेब से दूंगा। आप लोग फटाफट से नीचे दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट करो। अब मैं आप लोगों को पहले एक बार इस पीसी की वर्किंग दिखा देता हूँ, कैसा ये वर्क करता है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हमारा डुअल मॉनिटर सेटअप जो है वो कम्प्लीटली ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको गेमिंग टेस्ट क्या ही दिखाना, मैं आप लोगों को नॉर्मली यहाँ पे एक ओवरव्यू दे देता हूँ। हमारा ये जो मॉनिटर है 24 इंचेस का एक टीवी है, ये तो हम लोगों का अपना है, ये भी हम लोग अपना ही ऑफिस का ही है। बाकी यहाँ पे मेन सेटअप हमारा वेबकैम लग चुका है। ऐसे ही उनका सेटअप दिखेगा जब वो अपना कनेक्ट करेंगे। उनके पास भी सेम ही मॉनिटर्स है। अगर आप लोगों को ये सेटअप चाहिए सेम,
तो आप लोगों को कंप्लीट सेटअप के लिए 54,000 रुपीज़ पे करना होगा इफ़ यू आर ए यूट्यूबर। और अगर आप नॉर्मल आदमी हो तो आप लोगों को 55,000 यहाँ पे पे करना होगा। तो बाकी डिटेल्स के लिए आप लोग हमें कांटेक्ट जरूर से कर सकते हो, आपको स्पेशल डिस्काउंट जरूर मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं गिव अवे के बारे में कि हम लोग क्या गिव अवे में आप लोग देने वाले हैं और उसमें आपको कैसे पार्टिसिपेट करना है। गिव अवे में आप लोगों को एक गेमिंग पीसी देने वाले हैं हम लोग, सही सुना है आप लोगों ने, गेमिंग पीसी पूरा का पूरा दे देंगे। सिर्फ सीपीयू देंगे, वैसे पूरा सेटअप नहीं देंगे, आपको एक पूरा गेमिंग सीपीयू दे देंगे, क्योंकि आपको हमने टेक्नो भाई वाला सीपीयू दिखाया था, पूरा सीपीयू उठा के आपको वही दे देंगे जब हम लोगों के 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप लोग फटाफट से हमारे 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवाओ। और आप लोगों को वहाँ पे करना कुछ नहीं है, आप लोग सब्सक्राइब करने के बाद में कमेंट में कोई भी एक छोटा सा कमेंट लिख देना और वीडियो को लाइक कर देना। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतने ज़्यादा जीतने के चांसेस बढ़ते जाएंगे। अपने दोस्तों को भी दिखाओ, उनको भी क्या पता मिल जाए, आप लोग मिल बैठ के सारे उसमें गेम खेलना। तो आप लोग जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर ला सकते हो आप लाओ, वीडियो भी ज़रूर देखो, आप लोगों का ये पीसी क्या पता अभी हो जाए। तो इस वजह से आप लोग इस पे जितने सब्सक्राइबर ला सकते हैं लाना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नई वीडियो पे एक नए पीसी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।